નમસ્કાર દર્શકો, અતિથિમાં ફરી એકવાર આપનું સ્વાગત છે. અતિથિ એટલે એવો કાર્યક્રમ કે જે કાર્યક્રમમાં વિશિષ્ટ વ્યક્તિ સાથે આપની મુલાકાત કરાવે છે અને તેમની સાથે કરીએ છીએ અંતરંગ વાતો. દર્શક મિત્રો, ઇમેજિનેશન એક દરેક વ્યક્તિની અંદર એક ઇમેજિનેશન હોય છે, કલ્પના હોય છે. કલ્પના અલગ અલગ રીતે લોકો સાકાર કરતા હોય છે. કલ્પના લોકો અમુક લોકો વિચાર જ કરતા હોય છે, અમુક લોકો એ કલ્પના શક્તિ દ્વારા ક્યાંક પેઇન્ટિંગ કરતા હોય છે, અમુક લોકો કલ્પના શક્તિ દ્વારા ક્યારેક પોતાની કલમ દ્વારા તેમની કલ્પનાને શબ્દો આપતા હોય છે. પરંતુ એક વર્ગ એવો છે, કદાચ એ વર્ગ ઓછો છે, લિમિટેડ છે, પરંતુ તે છે ફોટોગ્રાફરનો વર્ગ. એ વર્ગ એવો છે કે પોતાને જે પણ કલ્પના હોય છે અથવા તો જે તે વ્યક્તિમાં અથવા જે તે ઓબ્જેક્ટની અંદર રહેલી કલ્પના શક્તિ એમનું વિઝન જોઈ લે છે અને તેને કંડારે છે તે લોકો કચકડામાં. એટલે કે ફોટોગ્રાફી દ્વારા અલગ જ એક દુનિયા આપણી સમક્ષ મૂકતા હોય છે. ફોટોગ્રાફીનો શોખ, ફોટોગ્રાફીનો વ્યવસાય એ બિલકુલ હટીને છે અને તેના માટે નોર્મલી આપ જોતા હશો કે જેટલા પણ ફોટોગ્રાફર્સ હોય છે અત્યાર સુધીના, જેટલા પણ આપણે કલાકાર જોયા હશે, ખાસ કરીને ફોટોગ્રાફર્સ, એક અલગ વ્યક્તિત્વ. કદાચ એવું પણ કહેવાય છે કે જેટલા ફોટોગ્રાફર હોય છે ને બધા ધૂની હોય છે, લોકો એને વિમ્ઝિકલ પણ કહેતા હોય છે. પરંતુ અલ્ટિમેટલી એ લોકોનો એક ગોલ હોય છે કે જે પણ ઓબ્જેક્ટને અથવા તો જે પણ કેરેક્ટરને એ લોકો જ્યારે ક્લિક કરે છે ત્યારે આપને દેખાતો જે ફોટોગ્રાફ છે તેની પાછળ એક મેસેજ અથવા તો એક અલગ ડિરેક્શન તે ફોટોગ્રાફર જોયા પછી તેને ક્લિક કરતો હોય છે. હિન્દુસ્તાનમાં ફોટોગ્રાફરની વાત કરીએ તો કદાચ ટોપ 5માં જે આવી શકે તેવા એક ફોટોગ્રાફર આજે અતિથિમાં અમારા કાર્યક્રમમાં મહેમાન બન્યા છે અને સીધા જ એમની પાસે લઈ જઉં છું આપને. મિસ્ટર ચંદુ માત્રે અમારી સાથે. ચંદુજી, આપકા સ્વાગત હૈ. સબસે પહેલે પૂછના ચાહુંગા કે કેસે ઇસ વ્યવસાય, વ્યવસાય તો નહીં બોલુંગા મેં, શોખ બોલુંગા, યે જો આપકા હોબી હૈ, ઇસ શોખ મેં કેસે લગા આપકો કે નહીં, આઈ વોન્ટ ટુ બી અ ફોટોગ્રાફર, હાઉ હાઉ યુ એન્ટર ધીસ ફિલ્ડ? લેટર ટુ સ્કૂલ, સ્કૂલ છોડને કે બાદ બીંગ અ હોબી ધેન આઈ ગોટ અ જોબ ઇન સ્ટેટ્સમેન દિલ્હી એન્ડ વહાં પે ચાલુ કર દિયા. कुछ भी जो भी अच्छा लगा फटाक देके क्लिक कर दिया, कब आपको लगा, आपको कब एहसास हुआ, किसने फर्स्ट कमेंट दिया आपकी फोटोग्राफी के ऊपर, जब आप इंस्पायर हुए कि यस आई कैन बी? Best photographer and statesman. Okay, so you have started your career in a press photographer, like you can say photojournalist. Now matlab kya kya basic virtue hona chahiye agar if suppose agar koi ye generation agar aana chahti hai field mein, what do you feel ki kya hona chahiye ek acche photojournalist mein, kya kya virtues hone chahiye, kya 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 angle ke dhyan rakhna honge unko? Main paper padhne honge pehle and news kya ho raha dekhna padega. Current news. Accordingly, update yourself and then cover the event. What is required? Okay, Chandu ji, ज़्यादातर ये होता है कि एक कोई event है, either it's a political or press conference, जो भी हुआ है, उस event में करीबन more than double figure में 15-20 photographer अपने camera लेके खड़े होते हैं, लेकिन सब लोग क्लिक करते उस camera को. लेकिन आप जैसे बहुत कम फोटो जर्नलिस्ट जो है एक अलग एंगल खींचते हैं उसमें से. देखिए, मोमेंट बोलते हैं उसको जी, द डिफरेंट मोमेंट देखने के ऊपर है. अभी क्या हो गया, स्पेशलाइज हो गया स्पोर्ट्स, पॉलिटिक्स, बॉलीवुड, फोटोग्राफर हर कोई स्पेशलाइज है. सब एक एक ही नहीं कर रहे हैं आजकल, स्पोर्ट्स फोटोग्राफर स्पोर्ट्स ही करते हैं अभी. तो बेसिकली पॉलिटिकल अगेन डिफरेंट मोमेंट बोल रहे हैं आप. क्रिकेट वाले क्रिकेट खाली क्रिकेट ही करते हैं, क्रिकेट फोटोग्राफर ओनली डू क्रिकेट, दे डोंट कवर अदर फोटोग्राफी.
क्रिकेट इतना बढ़ गया है, सो दैट वी ओनली क्रिकेट फोटोग्राफी। चंदू जी की बात करें, आपकी खुद की बात करें तो आपको सबसे ज्यादा किस में इंटरेस्ट, क्योंकि अभी स्पेशलाइज हो गया है सब, क्रिकेट वाला क्रिकेट, स्पोर्ट्स वाला स्पोर्ट्स करेगा, स्पोर्ट्स में भी पार्ट्स रहेंगे, क्रिकेट वाला क्रिकेट करेगा, फुटबॉल वाला फुटबॉल करेगा, टेनिस वाला टेनिस करेगा। सेम वे बॉलीवुड में जब हीरो हीरोइंस की बात आती है, फिल्म इंडस्ट्रीज में भी करने वाले स्पेशलिस्ट फोटोग्राफर है, फोटो जर्नलिस्ट है। नाउ चंदू जी की बात करें तो आपका फेवरेट कौन सा ये सेगमेंट है जिसमें आपको खुद को मजा आता है करने में? बेसिकली स्ट्रीट फोटोग्राफी, बेसिकली स्ट्रीट अर्बन फोटोग्राफी, रूरल फोटोग्राफी, बट आई वर्क सिंगल विद नोबडी एल्स। ओके ओके ओके। बेसिकली आप बोलते हैं ग्रुप 20 फोटोग्राफर रहते हैं, वी नॉर्मली डोंट डू फीचर, बेसिकली फीचर नहीं करते हैं। A lot of research work जाता है assignment के पहले, shooting के लिए खाली दो दिन लगते हैं, तो उसके पहले 10 दिन पहले lot of reading has to be done, storyline बनानी पड़ती है, subject matter collect, subject information, information collect करनी पड़ती है, then you translate directly to photographs। Okay okay okay। Rural photography की आपने बात की, तो कौन सा आपका ऐसा यादगार memorable photography का कोई event था, incident था, जो आप कभी जिंदगी में नहीं भूल सकते? रूल था, अभी कच्छ में हम गए मास्टर कास्टमन ढूंढने के लिए, एम्ब्रॉयडरी करती है, टू फाइंड औरत को ढूंढने के लिए 4 दिन लगे। ओ रहती किधर, तो आपके आपके पास नाम आ गया था? हाँ आपके पास नाम था कि ये नाम की औरत है और कच्छ में, मतलब पूरे डिस्ट्रिक्ट में कहाँ रहती वो नहीं मालूम था, कोई विलेज का नाम नहीं मालूम था, विलेज का नाम नहीं मालूम था। ओके, कैसे ढूंढा आपने फिर? लोकल ड्राइवर राजकोट से लेकर ना बुज से निकले, गाड़ी लेके वहां से गए, 4 दिन लगे, 3 डेज। ओके, वो बारे में पूछा, फिर वहां मिल गए। ओके, देन हाउ यू कन्विंस सर? तो शी न्यू, जल्दबाजी में मैसेज मिला था उसको, क्या फोटो आ रहा है, एड्रेस दिया था बराबर। चंदू जी एक पर्सनल सवाल पूछू, नॉर्मली जो भी आर्टिस्ट होता है, आर्टिस्ट होता है वो कभी कुछ ना कुछ हटके रखता है, जैसे कि आपका बियर्ड है और हेयर है, आदमी यंग दिखने के लिए डाई करवाता है, लेकिन कलाकार जो होते हैं, ऐसा आर्टिस्ट होते हैं ना, वो जानबूझ के ऐसे रहते या सही में कुछ अलग दिखना है मुझे इसलिए व्हाइट बियर्ड व्हाइट मस्टर्ड, नहीं पीपल आर ट्राइंग टू हाइड देयर एज, आई डोंट नो, नॉट फोटोग्राफर्स, नॉट फोटोग्राफर, आर्टिस्ट का तो मुझे मालूम। ओके, नो ऐसा कोई इंसिडेंट जहाँ पे मतलब फोटोग्राफी के लिए आप गए थे लेकिन चंदू जी को इतनी तकलीफें पड़ी थी, इतने हर्डल्स आए थे, ऐसा कोई फोटोग्राफी का कोई एक ऐसा इंसिडेंट? हर्डल्स टाइम फैक्टर रहता है, पेशेंस टू गेट ए फोटोग्राफ नॉर्मली लाइक एक फोटो के मतलब बता एक फोटोग्राफ के 4 दिन लगे एंड बस्तर में गए, वहां भी मास्टर कास्टमन, वहां तो एड्रेस पता था, वहां जल्दी मिल गया आदमी। ओके दर्शक मित्र, चंदू जी साथ बात कर रहे, शो अपने चंदू मात्रे जी के खूब वेल नोन फोटो जर्नलिस्ट से घनी बनी हुई रसप्रद बातों करे, परंतु एक नानकड़ा विराम बाद। साधना ये नया रिमोट किसका है? अरे जीजी ये रिमोट नहीं, जादू की छड़ी है इस सेटअप बॉक्स की, जो बिल्कुल आपके रणबीर जी की तरह आपके इशारों पर चलता है। आओ आओ दिखाती हूँ, ये देखो जीजी। सिर्फ एक बार इंस्टॉलेशन चार्जेस और बिना किसी रेंटल के आप सेट टॉप बॉक्स की खूबियां देखते ही रह जाएंगे। 150 चैनल्स, 5 गेम्स, आसान चैनल सर्फिंग, 24 घंटे कस्टमर सर्विस और भी बहुत कुछ। इतना कुछ और वो भी आपके इशारों पर। आप भी इन झंझटों को कहिए गुड बाय और आज ही सेट टॉप बॉक्स ले आइए। अधिक जानकारी के लिए आपके केबल ऑपरेटर से संपर्क करें या कॉल करें टोल फ्री 1800-233-0233 पर।
વિરામ બાદ ફરી એકવાર સ્વાગત છે આપનું કાર્યક્રમ અતિથિમાં. વાત કરી રહ્યા છે આપણે ખૂબ જ જાણીતા ફોટો જર્નાલિસ્ટ ચંદુ માદરજી સાથે. માદરજી, આપને બ્રેક સે પહેલે બતાયા કે હર એક ફોટો સેશન એક ચેલેન્જ હોતા હૈ. અગર બાત કરે આપને અલગ જૈસે બતાયા કે અભી એક સ્પેશિયલાઇઝેશન હો ગયા હૈ ફોટોગ્રાફી મેં. આપને જબ શરૂ કિયા થા ઉસ વક્ત હર એંગલ મેં આપ કરતે થે. આપ વાઇલ્ડ ફોટોગ્રાફી ભી આપને કી હોગી, મે ભી હો સકતા હૈ સેન્ચુરી પાર્ક કી ભી આપને વિઝિટ કિયા હોગા, आपने पॉलिटिशियंस के भी लिए होंगे. मुझे मालूम है कि इसका आंसर जो भी मैं आपको सवाल पूछने जा रहा हूं बहुत कॉमन वे में आप देंगे, फिर भी कौन सा सेगमेंट है विच इज टफेस्ट वन? आप बोलेंगे कि सब टफ होता है. सब टफ नहीं, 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 मुझे सीजन आंसर नहीं चाहिए. स्पेसिफिक आंसर इजी होता है. फिर भी क्या कौन सी फोटोग्राफी में सबसे ज्यादा आपको लगता है कि इसमें सबसे ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है कोई भी आर्टिस्ट को? सिचुएशन में वेरी डिफिकल्ट. रैट कवरेज आते हैं हम लोग नॉर्मली, द राइटर्स डोंट लाइक द फोटोग्राफर्स, द पुलिस डोंट लाइक द फोटोग्राफर्स. ओके, सो बेसिकली वो टारगेट हो जाते हैं. दैट वाज अ वेरी एम्बैरेसिंग मोमेंट. सिचुएशन होता है जब राइटर्स भी राइटर्स नहीं, क्या तो एविडेंस हो जाता है. एविडेंस होता है, दे डोंट लाइक टू बी फोटोग्राफ्ड. ओके, आपके आपके लाइफ में अभी तक जो भी आपने किए होंगे खास करके रायट्स की, कोई एक ऐसा इंसिडेंट बताइए जो अगेन. रायट्स, या 84 सिख रायट्स दिल्ली में, अहमदाबाद रायट्स हुए थे. ओके, नॉट दिस वन, अर्ली वंस, 80s में हुए थे. 80s वाला, 84 वाले में कवर किया. ओके, देन बॉम्बे में राइट हुए 92 बट पबजी मैचेस के बाद, तो थ्री राइट्स आर कवर्ड स्पेसिफिकली. एंड दिल्ली वन वाज बैड बिकॉज़ या आई वांटेड टू टॉक अबाउट दिल्ली राइट्स. दिल्ली राइट्स, हाउ यू मेड सक्सेस रादर एज अ फोटोग्राफर बिकॉज़ इट वाज अ टफ कंडीशन. तो टफ कंडीशन वाज हैविंग अ बियर्ड. દર્શકો, આપને બતાવી દઉં કે દાઢીના કારણે એમને ખૂબ જ તકલીફ પડી હતી, એન્ડ સ્ટીલ નો આઈ યુ હેડન્ટ રિમેમ્બર્ડ. ઓકે ઓકે ઓકે, આપનો સબ મતલબ દાઢી તુમ શેર કર દો સબ પકડ રહે હો આપ એસે પીછે ની કહેતા હૈ. સો ઇન્ડિવિડ્યુઅલ ભી હુઆ થા કે દાઢી કી વજહ સે જો રિમેમ્બર હુઆ નહીં હૈ. નોર્મલી રાઇટ મે ક્યા કરતે હૈ, તીન ફોટોગ્રાફર ચાર ફોટો સાથ જાતે હૈ, અકેલે કોઈ નહીં જાતા રાઇટ મે નોર્મલી, બીકોઝ યુ ટેકલ અ પોલીસ એઝ અ રાઇટર. સો નોર્મલ હોતા હૈ दो दो या तीन लोग साथ रहते हैं, बाद में कभी रिपोर्टर भी साथ रहता है, तो नॉर्मली ग्रुप में जाते हैं. कोई गाड़ी में करते चार लोग बैठे रहते हैं, तो नॉर्मली 3 to 4 people are with us. But it was told to me after landing, 31st को हुआ, first morning we landed there. First thing, एक घंटे में बोला तुम्हारा दाढ़ी चेक कर दो. Oh, who said this? Police journalist, Delhi. Okay. Local journalist कहते हैं. Okay. Threatened by police department? Not this is normal thing. Sikhs are threatened. Is some sentence delivered by police department? No. Please don't do this, don't do that. Police department, normally police department doesn't want to be brought in bad light. A rider don't want to be brought out. So, वहाँ तो clash होता है. अभी normal होते demonstration होती है, Tibetan demonstration होती है. वहाँ भी होता है कि police doesn't want to show they're beating up riders. सीधी बात होती है. कोई एक स्नैप की बात कर मुझे करनी आपसे. दिल्ली का कोई भी एक जो आपने स्नैप लिया होगा जो सबसे ज्यादा मतलब अगर फ्रंट लाइन पे आया होगा, फ्रंट पेज पे हुआ होगा, ऐसा कोई स्नैप और उस जो स्नैप है उसकी थोड़ी हिस्ट्री मुझे जाननी है. तो चीज सारी कोर्ट है दिल्ली में, वहाँ पे बॉडीज पड़ी थी सिख लोग, पुलिस वहां नहीं जा सकते, वहां जाके फोटोग्राफ ली थी. देयर मस्ट हैव बीन अबाउट 300 टू 400 बॉडीज. ओह, नॉट लाइंग ऑन द ग्राउंड, लाइंग वन टॉप ऑफ द अदर. ओह, तो फोटो ली थी, बाद में ऑब्जेक्शन है, कैमरास वर कॉन्फिस्केटेड. सम टाइम यू फेस द वर्ड्स बाय एडिटर बिकॉज डोंट डू चंदू, दिस इज नॉट इन आवर फेवर. एडिटर मींस एडिटर, एडिटोरियल डिपार्टमेंट ऑफ द any magazine or newspaper sometimes. Yeah. They have rejected your snap? Not really rejected, nahi normal rejection hota nahi hai. Then hum dono angle se cover karte, we finish shooting, shoot karte normally, pre-shoot karte,
The editor always picks up the picture what he likes. मेरा कहने का सवाल ये है कि ज्यादा दखल अंदाजी होती है, आप क्या मानते हैं कि सही जो फोटोग्राफर, बिकॉज नॉट ओनली चंदू मादरे डूइंग दिस थिंग, देर आर सो मेनी फोटो जर्नलिस्ट, बट सम हाउ एडिटोरियल डिपार्टमेंट इतनी दखल अंदाजी कर दी क्योंकि उसको किसी और को खुश करना है, उस वजह से अगर चंदू मादरे जैसे अच्छे फोटोग्राफर ने, फोटो जर्नलिस्ट ने कोई स्नैप ले भी लिया, स्टिल वो वहां से निकाल देगा उसको, क्योंकि अपना बेनिफिट है। नहीं निकाल, नॉर्मली न्यूज फोटोग्राफी में नहीं निकाल सकते, न्यूज हम फोटोग्राफ करते हैं, दैट एक्चुअल फैक्ट्स, बट व्हाट हैपेंस लाइक नॉर्मली होता है पेपर में डेड बॉडीज बता देनी है ज्यादा, बट दिस सिचुएशन में 300 बॉडी, यू हैव टू नॉर्मली हम कभी कवर करते हैं ना एयर क्रैश करते हैं, नॉर्मली वी डोंट, वी अवॉइड शोइंग डेड बॉडीज बिकॉज़ आप सबको मालूम है एयर क्रैश में, नो आपने बताया कि यू अवॉइडिंग दिस टाइप ऑफ स्नैप्स, व्हाट डू यू फील, खास करके मैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की बात कर दूं, आई एम इन दिस फील्ड स्टिल, आई एम आस्किंग द क्वेश्चन, डू यू फील दैट कहीं ना कहीं ज्यादा होके ओवर हो रहा है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया इज ओवर लाइक शोइंग बॉडीज, नॉर्मली लाइक नोबडी लाइक्स सी डेड बॉडीज, एयर क्रैश के बाद बॉडीज होती है, रायट्स के बाद बॉडीज होती है, but electronic media today lets show them. Sometimes you got the offer that Chandu, please don't show this photograph to anyone, I will give this much cash or this much reward. नहीं आपको बता रहा हूँ, recently हुआ है मुंबई में एक्सीडेंट हुआ था ना, आप नहीं कन्फेस करना चाहते कि अभी तक हुआ नहीं है? हुआ नहीं है। श्योर? ओके, हाँ अभी आप मुंबई की बात कर रहे हैं, अभी वो एक्सीडेंट हुआ था कार्टर रोड पे, with six laborers died. I didn't go to cover it. हम और पे काम के लिए गए थे, वहाँ पे देखे थे सात आठ ओबी वैन खड़ी हैं, तो बोले क्या हो रहा है, वहाँ देखने गए टीवी चैनल पे कवरिंग, अब किसी का ब्रेन पड़ा था, वो ब्रेन को फोकस कर रहे थे, where the ACP had to come and told me, actually I am not interfering, you can, आप फोटोग्राफ लेना, हम उनको अरेस्ट करने वाले हैं, they had to arrest the cameraman there. वो भी बैन करा ना, उसको बोला देखो आप मत करना, और स्टिल वाले हम लोग फोटोग्राफर मीडिया वाले सपोर्ट करते हैं, आई सेड आई विल नॉट इंटरफेयर, वो गलत कर रहे मुझे मालूम है, आपको एक्शन क्या करना है। चंदो जी, कभी ऐसा सिचुएशन आया कि एट द टाइम ऑफ स्नैपिंग जब आप क्लिक कर रहे हो उस टाइम यू गॉट अ टीयर इन योर आईज? नॉट रियली, गॉट वेरी यूज्ड टीयर, तो वाली बट वी डू सी इट, आई मीन लाइक एक्सीडेंट्स टेकिंग प्लेस, एयर क्रैश, रायट के टाइम देखते हैं हम लोग, सामने होता है हमारे, बॉम्बे रायट्स आई सीन इट, इन दिल्ली आई सीन इट, 84 रायट्स में सामने हुआ है। ओके, नाउ फोटो जर्नलिस्ट जो भी होता है, नॉर्मली खास करके मैं फोटोग्राफी की बात करता हूँ, स्टिल फोटोग्राफी की, व्हाट डू यू फील, द एंगल इज इम्पोर्टेंट और द इक्विपमेंट विच यू आर हैविंग, द एंगल ज्यादा रहता है, या तुम्हारे पास अगर किसी के पास नॉर्मल कैमरा भी है तो भी क्या अपनी अच्छी सूझबूझ से कर सकता है कि यू हैव टू हैव अ हैवी रेंज इक्विपमेंट विथ यू? नॉट रियली, हैवी इक्विपमेंट लग पाती है, बीइंग इन द राइट प्लेस एट द राइट टाइम। नो, आई एम टॉकिंग अबाउट जनरल फोटोग्राफी, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट जस्ट फोटोग्राफी की बात कर रहा हूँ। नहीं, नॉर्मली कैमरा लगता है, ऐसे कुछ ज्यादा एक्सपेंसिव महंगा कैमरा अच्छी फोटोग्राफी के लिए ऐसे नहीं है, छोटा कैमरा होगा, डिपेंड और हम डिसिप्लिन के बाद कितना तुम शूट करोगे उसके ऊपर, एडिट करना पड़ता है बाद में, फिर रहता है। हम बात करेंगे सेंस ऑफ लाइट, सेंस ऑफ एंगल की, लेकिन छोटे से ब्रेक के बाद। दर्शक मित्रों, खूब ज रस्तो तबक्कामां चर्चा छे ने ફોટોગ્રાફી ફિલ્ડમાં જે કદાચ લોકો આવવા માંગે છે તેના માટે બહુ સારી ટિપ્સ આ બ્રેક પછી અમે આપને આપીશું એક નાનકડા વિરામ બાદ। मुझे पहचाना, मैं अक्षरा, स्टार प्लस के शो ये रिश्ता क्या कहलाता है से। आप मुझे और भी क्लैरिटी के साथ देख सकते हैं सिर्फ GTPL डिजिटल पर, तो आज ही अपने केबल ऑपरेटर से संपर्क करें। अधिक जानकारी के लिए आपके केबल ऑपरेटर से संपर्क करें या कॉल करें टोल फ्री 1800-233-0233 पर। स्वागत है आपनों कार्यक्रम अतिथि मां। चंदू जी, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे कि कोई भी बंदा अगर वो फोटोग्राफी फील्ड में आना चाहता है,
क्या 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 उनके पास होना चाहिए, लाइक द सेंस ऑफ लाइट, इट्स अगेन इम्पोर्टेंट, द सेंस ऑफ एंगल, जो फीचर्स है जो भी ऑब्जेक्ट्स का ले रहे हो या तो कोई कैरेक्टर का, उसके अलग अलग एंगल के बारे में क्या खास करके अभी जो भी नए लोग ये फिल्म में आना चाहते हैं, क्या टिप्स है आपकी? बेसिक प्रॉब्लम पांच एलिमेंट आते हैं, फोर एलिमेंट, एक तो फ्रेम और पिक्चर, देन लाइटिंग, देन एग्जैक्ट मोमेंट बोलते हैं ना, समय क्लिक करते वो द मोमेंट, द मोमेंट एग्जैक्ट कौन सा स्नैप आपको कब क्लिक करना है वो मोमेंट का, और तीनों तीन में शार्प रहना खूब जरूरी है, तब जाके ही अच्छा फोटोग्राफ मिलेगा। ओके चंदू जी, इज प्लानिंग टू स्टार्टेड एनी स्पेशल इंस्टीट्यूट फॉर फोटोग्राफी? नहीं, नॉट गेटिंग, आई टीच इन डिफरेंट कॉलेजेस, टू कॉलेजेस बॉम्बे, लेक्चर देते हैं, वर्कशॉप करते हैं। हु इज योर गुरु? एक आदमी जी, डिफरेंट गुरु जी, लर्न एवरी फोटोग्राफर सीनियर टीम, सबको मानते हैं आप? सबको मानते हैं, ईच वन हैज बेटर क्वालिटीज, सो यू पिक अप द बेस्ट क्वालिटी एंड लर्न फ्रॉम देम। ओके, किसको बीट करना चाहते थे, क्योंकि कंपटीशन भी बहुत रहता है, भले फील्ड बहुत छोटा है, फोटो जर्नलिस्ट का ग्रुप है वो इतना नंबर ऑफ इतने नहीं है, लेकिन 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 फिर भी उसमें सबसे ज्यादा चंदू मात्रा की कंपटीशन किससे रहती है? कभी डिस्कस होता रहता है ना यार, इसका फोटो तो देख अभी मैं नेक्स्ट अच्छा निकाल के आता हूँ, कॉम्पिटिशन रहती थी। हम तो फीचर पे अभी काम करते, फीचर पे कर रहे हैं या प्रोजेक्ट पे करते हैं, तो बेसिकली देयर इज अ कॉम्पिटिशन। नॉर्मली ज्यादातर फोटोग्राफर्स में ये देखा जाता है बातें बहुत अच्छी करते हैं, अंग्रेजी में ज्यादा बातें बोलना या तो ऐसा वर्ड यूज करना जो कि सामने वाले को पता ही ना चले, टेक्निकल वर्ड यूज करो ताकि जो भी प्रोडक्ट का जो मैन्युफैक्चरर है या तो मार्केटिंग वाला बंदा है उसको इम्प्रेस करना, फिर तगड़ी मलाई ले लेना। You are not commercial. I don't do commercial work, basically. Commercial people have to do it because they have to sell themselves. Commercial photographers वही करते हैं. Basically अभी तीन assistant रहते हैं उनके साथ, चार assistants. जो काम के नहीं होते, नहीं होता तो भी चलता है. काम के वो कितनी जरूरत है? अभी I cannot justify that है या नहीं है. एक lighting के लिए, एक camera के लिए. I mean he won't even pick up his own camera. The commercial photographers हैं. तो खुद का कैमरा नहीं उठाते। ओके, उसके लिए भी एक बंदा अलग रहेगा। हाँ, कैमरे के लिए, लाइट के लिए, देन समबडी फॉर मेकअप, इफ द मॉडल की तरह तो। सो कहीं ना कहीं शूशा जितना ज्यादा करेगा उतना ज्यादा ही विल गेट मोर बिजनेस। मोर बिजनेस, बट यार ओवरहेड भी ज्यादा होते हैं उसके। ऑल द असिस्टेंट भी पेड मनी। इट्स बेसिक एडवर्टाइजिंग फोटोग्राफी वी टॉक, नॉट कमर्शियल एडवर्टाइजिंग फोटोग्राफी। कमर्शियल वी आल्सो डू, हम इंडस्ट्रियल, आई डू इंडस्ट्रियल वर्क। फैक्ट्री का करते, फैक्ट्री में ज्यादा नहीं होता, ज्यादा फैक्ट्री में जाके फैक्ट्री में दिखती करना पड़ता है, उनको बोलना पड़ता है फिर फैक्ट्री गंदी है आपकी, फैक्ट्री साफ कराओ। बट असिस्टेंट नहीं रखते हम लोग, आई फाइंड दैट असिस्टेंट रखने का फायदा होता नहीं है। Somebody wants to learn with me, comes with me, different matter, but I don't take an assistant. Somebody wants to learn from me, ये बताया, लेकिन ज्यादातर आर्टिस्ट में ये देखने को मिलता है कि उसके पास जो गट्स, उसके पास टैक्टिक है, वो ज्यादातर शेयर नहीं करते, अपने जूनियर्स को नहीं बताते हैं। टेक्निकली जितना साउंड होता जा रहा है अभी, साइंस टेक्नोलॉजी का यूज, एक जमाना था जब ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफी, फिर आया कलर, उसके बाद जाके पीछे बैकग्राउंड बदल डालो, फोटोशॉप में जाके ये कर डालो। वन सेकंड, डू यू फील दैट कि ये सब साइंस टेक्नोलॉजी जिस तरह से ज्यादा फैलावा हो चुका है, खास करके ये इंडस्ट्री की बात कर रहा हूँ, कहीं ना कहीं जो रियल फोटोग्राफर थे उसकी जगह ये जो टेक्निक के इस्तेमाल करने वाले वो बहुत आगे पहुंच गए। फोटोशॉप की बात करें, आप फोटोशॉप पे आप चेंज करोगे वो दिखा पता चलता है कि चेंज किया है। यूनिट फोटोग्राफर एंड सुपरइम्पोज समथिंग, और होता है ना एक्टर्स, सर किसी का अलग है, बॉडी किसी को पता चलता है। मैनिपुलेट करोगे ज्यादा तो पता चलता है। पता चलेगा। चंदू जी, फैमिली के बारे में बात करें, कौन कौन साथ में रह रहे हैं अभी?
आपके वाइफ डॉटर है, डॉटर वर्क इन एडवर्टाइजिंग. ओके, यू डिड लव मैरिज और अरेंज मैरिज? यू डिड लव मैरिज और अरेंज मैरिज? फ्रेंड मैरिज. हाउ यू प्रपोज? आई प्रपोज, वी न्यू ईच अदर फॉर सम टाइम. ओके, अबाउट 3 टू 4 इयर्स एंड आई वर्किंग इन दिल्ली एंड said get married. Then I moved to Bombay. I was in Delhi for some time, then Bombay. Between Bombay and Delhi I moved. Which are the things your wife dislike from your side? Me? Timings. Okay. और आपको कौन सी अच्छी बात नहीं लगती आपकी? मैं अच्छी बात है, मैं सुबह जल्दी उठ चले जाते हैं, बाहर हम लोग निकल जाते हैं. ओके, चंदू जी को गुस्सा कब आता है? गुस्सा नहीं आता है, नहीं आता है ऐसा मत बोलना, आता तो होगा. अरे नहीं आता है, अरे आई फॉरगेट, आई वॉक ऑफ. पहले आता था, पहले बात झगड़ा करना पड़ता न्यूज फोटोग्राफी के लिए. नाउ जस्ट वॉक ऑफ द सिचुएशन, लीव इट एंड वॉक अवे. बेसिकली बाडी का प्रॉब्लम होती है, और पुलिस वालों से झगड़ा होता है. पकड़े अंदर डालेंगे आपको. और कैसे कभी ऐसा हुआ कि जाना पड़ा अंदर? कैमरा बिन टेकन अवे. आई हैव नेवर बीन अरेस्टेड. कैमरा बिन टेकन अवे. कहाँ पे हुआ था ये? सती में, देवराला में सती हुई थी, वहाँ पे कैमरा निकाल लिए पुलिस वालों ने. एंड व्हाट यू डिड? नथिंग, रिपोर्ट किया ऑफिस को, कैमरा ले लें और क्या करेंगे. एट द टाइम ऑफ स्टेट्समैन? हां नहीं, दैट टाइम आई वाज वर्किंग फॉर रॉयटर्स. ओके, कंपेयर करें अगर, क्योंकि इतने सारे आपने अब्रॉड भी, बाकी अलग अलग इंटरनेशनल लेवल के फोटोग्राफर से भी मिले आप, फोटो जर्नलिस्ट से भी मिले. चंदू जी, व्हाट आर द डिफरेंस बिटवीन इंटरनेशनल फोटोग्राफर्स एंड इंडियन फोटोग्राफर्स, इंडियन फोटो जर्नलिस्ट? इंटरनेशनल क्या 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 कमी है इंडियन फोटो जर्नलिस्ट में? दे आर कमी नहीं, कमी नहीं है. दे डोंट गो इन डेप्थ फॉर डेप्थ इंडियन इंडियन जो चेक करते हैं वो बैकग्राउंड चेक नहीं करते फोटोग्राफी पहले. एंड दे रश इन टू टेक द पिक्चर्स एंड देन दे थिंक लेटर. इंटरनेशनल फोटोग्राफर होते हैं वो नॉर्मली स्टडी कर लेते हैं. अभी हम देवराला गए थे तो मुझे बोला नहीं किसी ने कि आपके कैमरे जाएंगे मेरे. वहां पे पुलिस, राजस्थान पुलिस बोला कैमरे अलाउड नहीं है, आप जा सकते हो, कैमरे आप छोड़ दो. फोटोग्राफर बिना कैमरे आगे क्या करेंगे, हमने बोला. तो उन्होंने बाद में ऑफिस से फोन किया, बता दिया. तो ऑफिस से फोन आया, कैमरे गिवन बैक, वाज अलाउड बैक देयर. उनका रूल था वहाँ पे फोटोग्राफी नॉट अलाउड सर दीजिए वहाँ देवराला पे. काफी अभी दिल्ली में बता रहा हूँ, वहाँ पे 30,000 में वो कहते आप जा सकते, कैमरे नहीं जाएंगे आपके. तो नॉट डू यू कैन आर्ग्यू. अभी गुस्सा आ रहेगा, गुस्सा करो क्या करो क्या. ओके ओके, गोल क्या है अभी भी, क्या क्या लगता है आपको कि ये बाकी है कुछ करने के लिए? गाँव में जो डॉक्यूमेंट है, हम डॉक्यूमेंट करते हैं. हमारा साइंस प्रोजेक्ट आती है, एनजीओ से आई या टेलीविजन के लिए भी आती है, डॉक्यूमेंटेड. वी डॉक्यूमेंट व्हाट वी सी एंड देन लेट द पर्सन इंटरप्रेट व्हाट ही वांट्स. शूट व्हाट यू वांट, फोटोग्राफ ले लो पूरे, बाद में उसके बाद में एडिटिंग के टाइम देख लेते हैं क्या व्हाट इज रिक्वायर्ड फॉर द स्टोरी. प्रोजेक्ट कर रहे हैं, स्टोरी कर रहे हैं. फीचर के लिए क्या होता है, यू हैव अ बेटर होल स्टोरी इन पिक्चर्स. पूरी कहानी बनानी पड़ती है. हाँ, ये कहानी बनानी है, स्टोरी लाइन भी लिखनी है. तो कभी कभी मतलब इसके लिए रीडिंग भी, क्योंकि अलग अलग जो अलग अलग सब्जेक्ट रहेंगे उसके लिए डेप्थ में रीडिंग भी चाहिए. क्या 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 आप कैसे टाइम निकालते हैं, और क्या खास करके रीडिंग में अगर आपका हॉबी है तो कौन सी बुक्स ज्यादा रीड करना पसंद करते हैं आप? बुक्स नॉर्मली अभी फीचर कर रहे हैं, करंट टॉपिक हो तो करंट टॉपिक को रीड करना पड़ता है. इफ यू डूइंग क्लाइमेट के लिए कर रहे हैं, एनवायरमेंट वगैरह, तो उसके बारे में पढ़ना पड़ता है. नॉर्मली क्या होता है, समबडी डन रिसर्च वर्क बिफोर अस, वो पढ़ने को बताते हैं. 50 पेज का रिपोर्ट है, पूरा पढ़ना पड़ता है पहले, और उसको विजुलाइज कैसे करेंगे पिक्चर में वो बताना पड़ेगा बाद में. कि बेसिक वर्किंग अलाउंग द राइटर, लेखक है उसके साथ काम कर रहे हैं, अर्बन सिटी के ऊपर काम कर रहे हैं, तो लॉट ऑफ पीपल अब गिव इनपुट देते हैं, इनपुट देते हैं. तो इनपुट को पढ़ के बाद में इंटरप्रेटेड विजुलाइज कैसे, 3 फोटोग्राफ में होगा, 4 फोटोग्राफ में होगा, लिमिटेशन स्पेस रहता है. ड्रीम की बात, क्या ड्रीम क्या है? ड्रीम व्हाट यू सी यू फोटोग्राफ. थैंक यू वेरी मच चंदू जी, बहुत बहुत शुक्रिया. दर्शक मित्रों, आज ही खास मुलाकात चंदू मात्रे जी साथ है, वेल नोन फोटो जर्नलिस्ट. फरी मलिशु आवता एपिसोड में एक नवा अतिथि साथ है, त्यां सुधी रजा आपशो. नमस्कार, थैंक्स अ लॉट. थैंक यू.